بسم الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل منا الى الامام الهمام الحافظ الحجه امير المؤمنين في الحديث محمد بن اسماعيل بن ابراهيم الجوفي البخاري رحمه الله تعالى، نفعنا الله بعلومهم وقيودهم امين. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا يحيى بن بكير قال اخبرنا الليث عن بكير عن ابن شهاب عن عروه بن الزبير عن عائشه بن المؤمنين رضي الله عنها انها قالت اول ما بدي به رسول الله صلى الله عليه وسلم الوحي الرؤيا الصالحه في النوم، فكان لا يرى رؤيا الا جاءت مثل فلق الصبح، ثم حبب اليه الخلاء وكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه وهو تعبد الليالي ذوات العدد قبل ان ينزع الى اهله ويتزود لذلك، ثم يرجع الى خديجه فيتزود لمثلها، حتى جاءه الحق وهو في غار حراء فجاءه الملك فقال اقرا، فقال فقلت ما انا بقارئ، قال فاخذني فغثني حتى بلغ مني الجهد، ثم ارسلني فقال اقرا، فقلت ما انا بقارئ، فاخذني فغثني ثانيه حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، فقلت ما أنا بقارئ، قال فأخذني فغطني ثالثة، ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يلتف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد فقال زملوني زملوني، فزملوه حتى ذهب عنه الروع، فقال لخديجة وأخبرها الخبر لقد خشيت على نفسي، فقالت خديجة كلا والله ما يجزيك الله أبدا، انك لتسل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدومه وتقضي الزيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجه حتى اتت به ورقه بن نوفل بن اسد بن عبد العزى ابن عم خديجه، وكان امرا تنشر في الجاهليه، وكان يكتب الكتاب العبرانيه، فيكتب من الانجيل بالعبرانيه ما شاء الله ان يكون، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجه يا ابن عم اسمع من ابن اخيك، فقال له ورقه يا ابن اخي ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى، فقال له ورقة هذا الناموس الذي نزل الله موسى، يا ليتني فيها جزعا، يا ليتني أكون حيا إذ يخرج قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مخرجكهم؟ قال نعم، رجل قد بمثل ما جئت به إلا عودي، وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم ينشر ورقة أن توفي وفطر الوحي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. گزشتہ کل آپ کے سامنے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تھے. غار حرا میں کیا کرتے تھے، کیا کون سی عبادت کیا کرتے تھے، کس طریقے سے تھے، اور اس وقت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ پڑھو، یہاں تک ہوا تھا، یاد آ گیا؟ جی میرے خیال سے کتنے دن سے سبق ہو رہا ہے، 15 دن ہو گئے کہ نہیں؟ جی نہیں سمجھ، سنائی دیا زیادہ دن ہو رہے ہیں، 15 دن سے زیادہ ہو رہے زیادہ دن ہو گئے. بہت اچھا بہت اچھا، زیادہ دن ہو گئے کوئی بات نہیں. 15 دن میں کتنے کتنا پڑھا، کتنی سطریں پڑھی، ذرا گن کے بتا دو. پندرہ دن میں 15 سطریں ہوئی کہ نہیں؟ جی اور بخاری شریف کی 17 گن لو. اب کب ختم کرو گے، خود ہی اندازہ لگا لو. پندرہ دن میں 15 سطریں پڑھی انہوں نے. اب بخاری کے 17 گن لو، اور ایک سطر ایک دن ہے، تو کتنے دن پوری کریں گے خود ہی بتا دو. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وآلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد. ثم يرجو الى خديجه فيتزود لمثل حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم پھر گھر پر تشریف لاتے تھے، اور گھر پر تشریف لا کر کیا ہے، پھر کھانا اور توشہ اور ناشتہ دان وغیرہ ساتھ میں لے کر پھر تشریف لے جایا کرتے تھے،
और इस तरीके से हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में, मुजावेरत गारे हिरा में तवील मुद्दत तक ठहरा करते थे। गुज़िश्ता कल बताया था कि रमजान से लेकर रमजान, शव्वाल, जिलहज, मुहर्रम, सफर, रबी अव्वल, यानी 6 महीने हो गए पूरे। 6 महीने का हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजावरत इख्तियार करते थे। मस्जिद में होते तो कहा जाता था एहतिकाफ करते थे, लेकिन चूंकि हरम में तो दाखिल है ये जगह, लेकिन मस्जिद में दाखिल नहीं है, इस वजह से एहतिकाफ का तलफ़ुज़ नहीं कहा गया, मुजावरत का लफ्ज़ कहा कि हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 6 महीने तक वहां पर क्या इबादत में मसरूफ रहा करते थे। हत्ता जा अहुल हक, यहाँ तक के हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हक आ गया। हक से क्या मुराद है? या तो जिब्रील मुराद है, या तो शरीयत और वही मुराद है, यानी दीन आ गया हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, अल्लाह जल्ले जलालहू जिसको भेजना चाहते थे, जिस दीन को भेजना चाहते थे, वहदानियत को भेजना चाहते थे, हजरत जिब्रील अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो लेकर आ गए। वो फी गारे हिरा, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में मौजूद थे, और उस वक्त हजरत जिब्रील अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि तशरीफ लाए, और जिब्रील अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि इस वक्त जो तशरीफ लाए वो अपनी असली हालत में नहीं, बल्कि क्या है, इंसानी हालत में तशरीफ लाए, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हजरत जिब्रील अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानी शक्ल में आए। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक इंसान की शक्ल में कोई आया हुआ है, और ताज्जुब की तो जरूरत है नहीं, इस वजह से कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगरचे वहां एहतिकाफ किए हुए थे, मुजावरत इख्तियार किए हुए थे, लेकिन लोग आते जाते रहते थे, सदका वगैरह भी करते थे, खिलाते पिलाते भी थे, इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझे कोई आया अन्य आया होगा। लेकिन फिर जब आगे जो बातचीत हुई, उस बातचीत के जरिए से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल गया कि ये जिब्रील हैं, ये अल्लाह के रसूल हैं, और एक हदीस में आता भी है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अपना तारुफ भी कराया और ये कहा कि या मोहम्मद अंत रसूलुल्लाह व अना जिब्रील, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह के रसूल हैं और मैं जिब्रील हूँ। बहरहाल हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल गया, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम भी हो गया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम है। वो फी गारे हिरा फजाहुल मलक फकाला इकरा, और उस फरिश्ते ने आकर कहा कि पढ़ो। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके जवाब में कहा वकुल तो मा अना बेकारी, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब यहाँ पर सबसे पहला सवाल होता है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा क्या, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार किया किस चीज पर। और ये बात अपनी जगह पर वाज़े और जाहिर है कि अरब जो है दुनिया हजरत माइक बंद हो गया। हजरत जो है ना, बाद हजरत आप फसाहत से बोलने वाले हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जब हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसाहत में आला दर्जा है, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलने में भी और बयान करने में भी सबसे अच्छे अल्फाज, सच्चे अच्छी सूरत बयान करते हैं, तो हजरत जिब्रील ने कहा कि पढ़ो। उस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि माना बेकारीन, तो ये तो जोड़ बैठा नहीं यहाँ पर। और इसको मजाक के साथ समझोगे जैसे अभी तुम आए और मैंने कहा कि चलो भाई पढ़ो, और तुमने पढ़ना शुरू किया, तो इस तरीके से हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वसलाम ने हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि पढ़ो। लेकिन दूसरा कौल ये है कि हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक रेशमी कपड़ा था, उस रेशमी कपड़े के ऊपर अल्लाह जल्ले जलालहू व अमन वालों ने कुरान पाक की आयतें लिखी हुई थी। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उसको पेश किया, दालिकल किताबो ला रईब फी, पढ़ा होगा तुमने तफसीर में, दालिकल से इशारा किसकी तरफ है, उस कुरान की तरफ। तो हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने वो पेश किया होगा। उस पर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के जवाब में
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मा अना बेकारीन, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, इस वजह से ये क्या लिखा है वो मैं पढ़ नहीं सकता। हुजूर फजा अल मर फकाला इकरा फकाला, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया फकुल तो मा अना बेकारीन, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं। जब हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार किया मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने क्या है हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दबोचा और बींचा और दबाया, और ये 3 मरतबा दबाया गया है जैसा कभी मालूम होगा। इससे उलमाए जाहिर ने तो ये मसला साबित किया कि उस्ताद को शागिर्द को 3 मरतबा समझाना, 3 मरतबा मारना, 3 मरतबा पीटना जायज। हजरत जिब्रील ने पहली मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पीछा। अब उस बीचने में अभी अल्फाज में बताऊंगा मैं कि दोनों किस्म के अल्फाज है, कि एक से तो मालूम होता है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वसलाम में जितनी ताकत थी उतनी ताकत से, इंतहाई ताकत से हजरत जिब्रील ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दबाया। और दूसरा मतलब ये है कि हजरत जिब्रील ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दबाया तो हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहम्मुल में बर्दाश्त करने में जितनी ताकत थी वो सारी ताकतें खत्म हो गई, यानी हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या है बहुत ही मुश्किल से उनके दबाने को बर्दाश्त किया, बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। अब ये दबाया क्यों, 3 मरतबा क्यों दबाया, उसके मुतालिक शुरा जो है बहुत तफसील के साथ बात को जिक्र करते हैं। यूं फरमाते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि माना बेकारीन, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्राइल ने 3 मरतबा दबाया, इशारा करने के लिए कि ये जो इल्म आपके पास आ रहा है वो इल्म को हासिल करना ये भी मशक्कत से खाली नहीं। आप लोग इल्म हासिल कर रहे हैं मशक्कत से खाली नहीं, घर छोड़ना पड़ता है, नींद छोड़नी पड़ती है, खाना पीना छोड़ना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, याद करना पड़ता है। तो पहला दबाना तो इसलिए था कि इस इल्म को हासिल करने में मशक्कत है, और दूसरा इस इल्म को अमल करने पर भी मशक्कत है, नींद कुर्बान करनी पड़ती है, खाना कुर्बान करना पड़ता है, भूखा रहना पड़ता है, उठना पड़ता है, समझ में आ रहा होगा। जी और तीसरा इसकी नशरो इशाअत में भी बहुत ही ज्यादा मशक्कत है, बहुत ही ज्यादा तकलीफ है। तबलीगी जमात वाले जाते हैं तो जमात मस्जिदों में से निकाला जाता है, भगाया जाता है, गालियां दी जाती है, मारा जाता है, वगैरह वगैरह। तो ये तीनों किस्म की मशक्कत के लिए हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 मरतबा भेजा और 3 मरतबा दबाया। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मरतबा यही कहते रहे। दूसरा जवाब यह है कि हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, उम्मी माँ की तरफ निस्बत है। बच्चा जब पैदा होता है तो कुछ नहीं जानता, कुछ पढ़ा लिखा नहीं होता है, इस वजह से उसको माँ की तरफ निस्बत करते हो, उसे उम्मी कहते हैं। हमारे लिए तो उम्मी यानी जाहिल होना, अनपढ़ होना हमारे लिए तो क्या बाहर से शर्म है और हमारे लिए तो नुकसान और कमी की बात है, लेकिन हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उम्मी ये कमी की बात नहीं है, बल्कि हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फजीलत की बात है कि जिस आदमी ने कभी तो किसी के सामने जानू या अदब तय नहीं किया लेकिन उसके पास इतना इल्म है, इतना इल्म है कि कुतुब खाने चंद मिल्लस पशुश, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उम्मी होना बासे फख्र है। बहरहाल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे नहीं मालूम, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं। बाज़ हज़रात फरमाते कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वसलाम ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वजह से बेचा दबोचा
कि अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ मालूम हो तो इस तकलीफ से बचने के लिए बता दे, और ये बता दे कि मुझे मालूम है मैं पढ़ सकता हूँ। तो गोया के इस दबाने के बाद भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं बताया तो मालूम हुआ कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मीय महज थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस वक्त कुछ भी इल्म नहीं था। अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी तरफ से जो कुछ भी दिया, अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी तरफ से दिया। तीसरा ये क्या है, उस्ताद को हक है कि वो 3 मरतबा क्या करे, तलबा को समझाए या तलबा को समझाने के लिए मेहनत करे, कोशिश करे, ये भी जवाब दिया गया है। इनके अलावा भी और जवाब दिए गए हैं, लेकिन इन सब की जरूरत नहीं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने 3 मरतबा क्यों दबाया और इस दबाने से फायदा क्या हुआ, उसके मुताल्लिक हजरत शेख नवर अला मरकदो फरमाते कि मेरी राय ये है कि सूफिया के यहाँ एक क्या होता है, निस्बत का इल्का होता है, तवज्जो दी जाती है। तो हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वसल्लम ने उसी तवज्जो के लिए 3 मरतबा दबाया, और 3 मरतबा दबाकर हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी लेवल पर ले आए। शाह अब्दुल अजीज मोहदिस दहली रहमतुल्लाह अलैह के इस जुमले को बाज़ ने इस तरीके से कहा है कि हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्रील ने 3 मरतबा दबोचा, तो 3 मरतबा दबोचने की वजह से 3 किस्म की सलाहियत या इस्तेदाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैदा हो गई, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही को तहम्मुल करने के लिए, वही को बर्दाश्त करने के लिए, वही को उठाने के सलाहियत और इस्तेदाद हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पैदा हो गई। इस वजह से 3 मरतबा हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वसल्लम ने हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। हमारे हजरत अकदस शेखुल हदीस साहब नंबर अला मरकज फरमाते हैं कि हुजूर अकदस सल्ला, पहले तो निस्बत सुन लो। पहली निस्बत जो होता है उसको तो इनकासी कहा जाता है, दूसरी जो होती है उसको इल्काई कहा जाता है, तीसरी जो है उसको क्या है, निस्बत इल्काई के साथ साथ उसको कहा जाता है निस्बत निस्बत इनकासी, निस्बत इल्काई, निस्बत याद नहीं रहा क्या था। चलो अभी याद आ जाएगी तो बताऊंगा। और चौथी निस्बत जो है, चौथी निस्बत को निस्बत इत्तेहादी कहते हैं। निस्बत इनेकासी क्या है, निस्बत इनेकास इनेकास अक्स से है। आदमी आईने में अपने चेहरे को देखता है, चेहरे के सामने आईना आ जाए या आईना के सामने चेहरा आ जाए तो उसमें अपना चेहरा दिखाई देता है। इसी तरीके से जब आदमी शेख के हाथ के ऊपर, मशाए के हक्का के हाथ के ऊपर बैत होता है, और बैत होने के बाद कुछ मुद्दत के लिए वो जिक्र शिकर करता है, जिक्र जर करने की वजह से उसके दिल में जो स्याही हो गई है वो स्याही सारी खत्म होकर उसमें सफेदी नूरानियत पैदा हो जाती है। अब जब वो शेख के पास आता है तो उसका दिल का पर्दा है वो साफ हो चुका होता है। इस वजह से उसमें शेख के निस्बत या शेख के अक्स उसमें मालूम होता है, और उस सूरत में उसमें नूरानियत और क्या है शेख के अनवारात और बरकात वगैरह नजर आते हैं। इसको निस्बत इनकासी कहते हैं। अब ये निस्बत इनकासी जो है, जितनी देर तक आईना के सामने तुम रहोगे तुम्हारा चेहरा नजर आएगा, या जितनी देर तक आईना तुम्हारे सामने होगा वो तुम्हारा चेहरा उसमें नजर आएगा, लेकिन जहां वहां से हट गए या आईना हट गया तो आईना हटने के बाद फिर वो अक्स जो है वो नजर नहीं आता। तो इसी तरीके से इस निस्बत में जब तक मुरीद पीर के सामने होता है या पीर मुरीद के सामने होता है वहां तक तो शेख के अनवारात और बरकात अपने दिल में महसूस होते हैं। बाज मरतबा
हमारे जैसे नाकिस आदमियों को ये हो जाता है, दूसरों के पैसे हैं अपने जेब में होते हैं और अपने पैसे ही समझने लग जाते हैं हम लोग, समझ में। इसी तरीके से ये निस्बत जो है वो तो शेख की अनवारात की है, लेकिन ये नए नए आदमी अपने आप ही में अपने आप की अनवारात समझने लग जाता है और फिर धोखा खा जाता है। मैं कुछ समझ बन गया, मैं कुछ बड़ा हो गया, मुझे अनवारात नजर आने शुरू हो गए, ये एहसास उसको हो जाता है, इस वजह से फिर वो नुकसानदेह होता है। आप हजरात को तो तसव्वुफ से ज्यादा सरोकार नहीं है, इसलिए ये चीजें कुछ पता ही नहीं चलेगी, समझ में नहीं आएगा, लेकिन चलो याद रख लो काम आएगा। पहली निस्बत निस्बते इनेकासी, दूसरी निस्बत जो है उस दूसरी निस्बत का माना है इल्काई, डाल दिया जाना। और उसकी मिसाल ऐसी है कि आदमी ने एक दिया तैयार किया और वो दिया किसी दूसरे दिया के पास, जो दिया चल रहा था उसके पास गया और उसको जाकर उसकी लौ को उसके साथ लगाई और अपने दिए को भी रोशन कर दिया। यानी मुरीद ने जिक्र अस्कार करने के बाद अपने दिल में नूरानियत पैदा हो गई और उस नूरानियत की वजह से शेख के निस्बत से अपने दिल में नूरानियत पैदा कर दी। अब उसका दिल भी नूरानी हो गया, दिया जल गया, लेकिन इस दिए के लिए मुसीबत ये है कि इस दिए को हवा के जरिए से, तूफान के जरिए से, आफात के जरिए से वगैरह से बचाना लाजिम और जरूरी है। और जब ये दिया है तो उस दिया के लिए उसमें तेल डालना और उसमें क्या है डीएट वगैरह का इसला करते रहना, ये भी जरूरी है। अगर तेल खत्म हो गया और तुमने तेल नहीं डाला तो बुझ जाएगा। तो इसी तरीके से इस दर्जे में आदमी को तमाम गुनाहों से, खास करके गुनाह कबीरा से बचना लाजिम और जरूरी है। अगर इस वक्त गुनाह कबीरा से बचेगा नहीं तो हवा के झोंकों से जैसे बुझ जाता है दिया, इस तरीके से गुनाह कबीरा करने की वजह से फिर वो निस्बत जो है वो खत्म हो जाती है, चली जाती है। और उस दिए में दिए डालना, जिस जलने वाली रस्सी का होना, इसको भी देखना पड़ता है, फिर इसमें ऑयल वगैरह भी डालना पड़ता है ताकि वो जल्दी रहे। तो इस तरीके से जिक्र अस्कार करते रहना, मामूलात की पाबंदी करते रहना, ये भी इसमें जरूरी है, वरना अगर मामूलात को छोड़ दिया जाएगा तो फिर वो क्या है रोशनी तेल खत्म हो जाएगा और दिया बुझ जाएगा। तो इस अच्छा निस्बत को निस्बते इल्काई से ताबीर किया जाता है। हो गया दो, अरे दो निस्बत समझ में आ गई, जी कम से जी कम कम से कम थोड़ी थोड़ा सा बुखार छोड़कर तब मुंह से बोल दिया करो जी या नहीं, ताकि जी मुझे पता चले। क्या कहते हैं, माइक की जरूरत नहीं है मुझे, मुझे सिर्फ इतना पता चल जाए, सुन लिया समझ लिया बस काफी है। तो हो गई मैक के बगैर तीसरी नहीं आती है, है, मैक लगाए बगैर आवाज नहीं आती है। मुझे आवाज की जरूरत नहीं है, मैं देख भी रहा हूँ तुम्हारे होंठ हिलते हैं, बस वही मेरे लिए काफी है। ये तो खैर जो भी हो, बहरहाल पहली निस्बत का नाम ही निस्बत है असल बात इनेकासी, इनेकासी। दूसरे का नाम है निस्बत इल्काई, इल्का के माने डाल देना, शेख ने तेल वगैरह डाल दिया, आग लगा दी और दिया जल गया। और तीसरी किस्म है जिसको निस्बत इस्लाही कहते हैं, जो अभी मुझे याद नहीं आ रहा। तीसरी किस्म निस्बत इस्लाही कहते हैं, और चौथी किस्म जो है उसको निस्बत इत्तेहादी कहते हैं।
इतने लोग बैठे थे इसमें? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, 11 12 बस। चलो जो भी हो आपके है? इंतजार गुजशत साल में आया था शायद रामदेव। नहीं मिसाल में दे बहरहाल निस्बत की चार किस्में हो गई। जब आदमी बैत होता है, बैत होने के बाद मामूलात की पाबंदी करता है, मामूलात की पाबंदी करने के बाद गुनाहों से बचता है, अल्लाह तबारक व ताला के अहकाम के मुताबिक जिंदगी गुजारता है, तो अल्लाह तबारक व ताला दिल में नूरानियत पैदा करता है, और दिल में जो सख्ती है स्याही है वो खत्म होनी शुरू होती है, और फिर वो नेकियां और वो फिर नूरानियत बढ़ती चली जाती है, बढ़ती चली जाती है, यहाँ तक के फिर वो अल्लाह तबारक व ताला का महबूब और मुकर्रब बंदा बन जाता है। बहरहाल इसी वजह से बैत की जरूरत है, तसव्वुफ की जरूरत है, और तसव्वुफ की जरूरत क्या है आगे भी बताते रहेंगे, लेकिन अभी तुमके सबक पढ़ाना है, इस वजह से अभी इसको छोड़कर मैं निस्बत को बता रहा हूँ। तीसरी किस्म है निस्बत इस्लाही। अब शेख से बैत होने के बाद जब वो कल्ब का दिया, कल्ब में नूरानियत पैदा हो गई, कल्ब का दिया शेख के दिए के साथ रोशन हो गया, अब रोशन होने के बाद शेख के पास रहोगे तो बहुत फायदा है, लेकिन अगर किसी वजह से शेख के पास रहना न हो, अपने घर में या दूसरी जगह चले जाओ, तो जिस तरीके से दिया को जलाने के बाद अपने घर ले आओ तो भी वो दिया जलता रहता है, रोशनी मिलती रहती है, इस तरीके से शेख से फैज पहुंचता रहता है, उसमें आने की जरूरत नहीं या करीब रहने की जरूरत नहीं, ये निस्बते इस्लाही है। निस्बते इस्लाही की मिसाल ऐसी है कि मसलन तुमने देखा होगा कि खेत में तुम्हारे भी खेत होंगे, गए भी होंगे, कुएं से पानी निकाला जाता है, एक टांकी में जमा होता है, फिर टांकी में से पानी वो क्या है नलों के जरिए से या क्या है उसके जरिए से अपने अपने खेतों में पहुंचाया जाता है। तो इस तरीके से अब शेख के साथ बैत होने के बाद, मामूलात की पाबंदी के बाद, जब बहुत ज्यादा नूरानियत पैदा हो जाती है, दिया जल गया, दिया जलकर उसकी रोशनियां होने लगी, फिर और ज्यादा हो गया, तो अब वो शेख के फैज से पहुंचता तो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से ही है, लेकिन शेख के वास्ते से पहुंचता है। दरमियान में एक बात बता दूं, हजरत शेख ने एक मरतबा बताया कि हजरत मौलाना खलील अहमद साहब कानपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक मरतबा फरमाया कि भाई जो कुछ फैजान होता है तो अल्लाह की तरफ से होता है, जो कुछ नूरानियत मिलती है, जो कुछ फैज पहुंचता है वो अल्लाह तक की तरफ से पहुंचता है, लेकिन शेख के वास्ते से पहुंचता है। और फरमाया हजरत शेख ने फरमाया कि हजरत ने फरमाया कि हमारी मिसाल यानी शेख की मिसाल तो नल के सी है, नल का पानी का जो डंकी होती है वो, कि उस पानी के डंकी को जो जितनी ताकत से जोर से निकालोगे उतनी जोर से उसमें से पानी निकलेगा, जितना आहिस्ता से निकालोगे इतना आहिस्ता निकलेगा। तो शेख से फायदा हासिल करना ये मुरीद के हाथ में है, वो जितनी ज्यादा मेहनत करेगा उतना ज्यादा फायदा पहुंचेगा, लेकिन फायदा शेख से ही पहुंचेगा, अगर शेख के अलावा चाहे तो बगैर नलके के पानी नहीं निकलेगा, लेकिन इसके साथ एक शर्त ये भी है कि वो शेख का ताल्लुक मलाए आला के साथ हो, अल्लाह जल्ला जलालहू की मोहब्बत उसको हासिल हो, तो उस सूरत में फायदा पहुंचेगा, और अगर उस शेख का ताल्लुक मलाए आला के साथ नहीं है तो जितनी मेहनत करते रहो फायदा नहीं होता, तो इस तरीके से फायदा नहीं पहुंचता। बहरहाल बहुत सारी चीजें हैं,
इसको अपने तौर पर याद रख लेना। और ये तीसरी मिसाल जो बयान कर रहे हैं वो ऐसी है कि जैसे कुएं में से पानी निकाला जाए और पानी निकालने के बाद उस मुंडेर के जरिए से, उभार के जरिए से पानी क्या है, खेतों के अंदर में पहुंचाया जाता है। अब इसमें अगर कोई पत्ता गिर जाए या उसमें कोई घास फूस आ जाए, इसमें कोई और क्या है मिट्टी का ढेला आ जाए, तो वो पानी को रोकता नहीं बल्कि उस पानी उस ढेले को बहा करके ले जाता है, पानी को बहा करके ले जाता है, पत्ते को बहा करके ले जाता है और घास फूस को भी बहा कर ले जाता है, उसके जरिए से वो पानी रुकता नहीं। तो इस तरीके से जब इस सिलसिले में, इस दर्जे पर जब कोई आदमी पहुंच जाता है, तो पहुंचने के बाद अगर छोटी मोटी इंसानी हालात की वजह से कोई खता हो जाती है, कोई गुनाह हो जाता है, कोई चीज हो जाती है, तो वो चीज कसरत इस्तिगफार की वजह से, तौबा तिल्ला की वजह से, जिक्र की वजह से वो धुल जाती है, माफ हो जाती है और चली जाती है। इस वजह से अगर कोई बड़ा आदमी इस किस्म का गुनाह करे, करना तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर किसी इंसानी नफसानियत की वजह से अगर हो जाए तो इसके ऊपर इश्काल और एतराजात नहीं करने चाहिए। हो सकता है कि रात को तहज्जुद में उसने अपने गुनाहों से तौबा कर ली हो और अल्लाह ने माफ कर दिया हो और उसका फैज जारी हो, और तुम लोग उसके ऊपर एतराज करके फैज को हासिल करने से माने और रुकावट वाले बन जाए। हाँ, अब इसमें एक ही खतरा है कि पत्थर या भारी किस्म की कोई रुकावट आ जाए तो वो पानी को रोक देती है। तो इसी तरीके से इस वक्त अगर इस हालत में वो बड़ा गुनाह कोई करने वाला बन गया, तो उस सूरत में फिर वो उसका फैज कम हो जाएगा, बंद हो जाएगा और फिर वो चला जाएगा और फिर उस सूरत में उसका फायदा नहीं होगा। ये निस्बत निस्बत इस्लाही हो गई, समझ में आ गया? पहली किस्बत निस्बत इनेकासी, दूसरी जो है वो इल्काई, तीसरी है इस्लाही। इत्तेहादी जी इत्तेहादी इत्तेहादी इत्यादि तो अभी मैंने बताया ही नहीं, अभी आई ही नहीं, तुम एक कदम और आगे बढ़ गए। इत्यादि किसने बताया है? इस्लाही तीसरी स्लाइड कहाँ लिखा है ऐसा जो तुम कह रहे हो? मैं कह रहा हूं कि सबसे पहली निस्बत है वो इनेकासी, जी दूसरी है इल्काई जी और तीसरी है इस्लाही। जी अभी चौथी किस्म जो है वो इत्तिहादी है, वो तो मैंने अभी बयान की ही नहीं। चौथी किस्म जो है अभी तो मैं सिर्फ इस्लाही पर आया, और इस्लाही में ये बताया कि इस्लाही में जो शेख की तरफ से फैज पहुंचता है उसके लिए मुरीद का वहां होना जरूरी नहीं, अपने गांव में अपनी जगह में वो है तो भी वो फैज पहुंचता रहेगा। हाँ, अगर वो गुनाह करेगा, हुब्बे माल में पहुंच जाएगा न, या इसके अलावा क्या है नफसानियत में कोई और गलत काम कर देगा, तो फिर अगर तौबा करेगा तो वो फिर लाइन पर आ जाएगा। जैसे पानी में अगर बहुत सारा कचरा जमा हो गया है तो पानी को रोकता नहीं, लेकिन उसको निकाल कर रख दो तो पानी फिर अपने जोर से बहना शुरू हो जाता है, फैज आना शुरू हो जाता है। इस वजह से ऐसे आदमी से अगर कभी, बड़े आदमी से अगर कभी कोई गुनाह हो जाए तो हम लोग तो बख्शते नहीं, उसकी बुराई के उसके पीछे पड़ जाते हैं, समझ में आया? मैं ये कह रहा हूं कि हमें पीछे पड़ने की जरूरत नहीं है। हो सकता है कि उसने तो रात को तहज्जुद में अल्लाह तबारक व ताला के सामने रोकर अपने गुनाह को माफ करा लिए हो और हम लोग उसकी गिबत करके गुनाह में मुब्तला हो रहे हो। चौथी किस्म अब बयान कर रहा हूं, और वो चौथी किस्म निस्बते इत्तेहादी कहा जाता है। इत्तेहाद का माना यह है
कि शेख और मुरीद दोनों यकसा हो जाते हैं। हजरत शेख नवर अला मरकदू फरमाते हैं कि मैंने बहुतों को देखा, बड़े लोगों की बातें देखा होगा उन्होंने, कि जब ये निस्बत हासिल हो जाती है तो फिर शक्ल तक तकरीबन मुत्तहिद हो जाती है, शक्ल में भी मुशाबहत हो जाती है। आदमी का चेहरा, आदमी का बोलना टालना सब ठीक हो जाता है। हजरत शेख नवर अल्लाह मरकदो फरमाया करते थे, एक अदना सी मिसाल एकदम याद आ गई, पता नहीं तुम लोगों को समझ में आएगी क्या, नहीं मुझे नहीं मालूम, लेकिन समझ में आ गई तो बता दो कि हजरत शेख फरमाते कि हमें तो पहले से ही तीखा और कबाब वगैरह बहुत पसंद थे, सीख कबाब, शामी कबाब और तीखी चीज बहुत पसंद थी। हमारे हजरत को, हजरत मौलाना खलील अहमद साहब शामपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह को मीठी चीजें ज्यादा पसंद थी, मिठाई, मिठाई की चीजें। एक मरतबा फिर हजरत ने फरमाया कि भाई तुम्हारे साथ हमें भी अब तीखी चीज मशहूर पसंद आनी शुरू हो गई। हजरत फरमाते हैं कि हमें तो मीठी चीज कभी अच्छी लगी ही नहीं, तो खाने पीने में भी यहाँ तक कि इत्तेहाद हो जाता है कि हजरत को जो पसंद है वही शागिर्द को पसंद, वही मुरीद को पसंद, समझ में आया नहीं, ये भी हो जाया करता है। बोलने चालने में भी वही हो जाता है। और इनके अलावा भी क्या है, बहुत सारे वाकयात हैं जो क्या इस वक्त आप हजरत को बताना चाहिए समझाने के लिए, लेकिन मैं नहीं बता रहा। बाज मरतबा होता है कि उस शेख के दिल में कोई ख्याल पैदा हुआ, मुरी दूर है दूसरी जगह पर है, लेकिन मुरी के दिल में वो ख्याल इतने जोर से असर करेगा कि शेख ने जो सोचा है वही मुरीद कर रहा है। समझ में आ गया? हजरत शेख नवर अला मरकदो फरमाते थे कि बाज मरतबा मैं हजरत हजरत के पास, हजरत मौलाना खलील अहमद साहब शाहपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास जाता था, तो हजरत फरमाते थे अच्छे हो, अच्छा हुआ तुम आ गए, मैं अभी तुमको याद ही कर रहा था, मेरा दिल में तुम्हारा ख्याल ही आ रहा था और तुम आ गए। समझ में आ गए? अपना एक तजर्बा बताने को जी चाह रहा है, लेकिन वैसे ही कोई ज्यादा इस ये नहीं, लेकिन याद आ गया मुझे, मैं दारुल इफ्ता में था उस वक्त, जामे मस्जिद, देवबंद की जामे मस्जिद में कमरा किराए पर लेकर उस कमरे में रहा करता था। 11 साढ़े 11 बजे, 11 बजे मदरसे की छुट्टी हो गई, खाना खाकर फिर मैं अपने कमरे में आ जाया करता था 11:30 बजे। 11:30 बजे के करीब जब मैं कमरे में आया तो एकदम मेरे दिल में ख्याल आया कि हजरत अकदस मदनी रहमतुल्लाह ताला अलैह का जो मजार है, मौलाना कासिम नानोतवी, मौलाना शेखुल हिंद हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह का जो मजार है, वहां पर कभी कभी असर के बाद हम लोग जाया करते थे, लेकिन इस वक्त दिल में इतना जोरदार ख्याल पैदा कि इस वक्त चलना चाहिए। मैंने दिमाग में से निकाला, अगर छोड़ो अभी कौन 12 बजे जाता है, अभी जाना है, असर के बाद जाएंगे, लेकिन फिर दिल में तकाजा करते नहीं, अभी चलो अभी चलो अभी जाना। जब मजबूर हो गया तो मैं चल पड़ा, और जब वहां मजार कासमी के पास पहुंचा तो देखा कि हजरत शेख नवर अला मरकदो सहारनपुर से तशरीफ लाए हैं और हजरत मदनी के मजार पर तशरीफ फरमाए। मैं भी जाकर बैठ गया। जब खत्म हुआ था, हजरत शेख से मुलाकात हुई तो हजरत शेख ने फरमाया कि मैं आया था उस वक्त से मेरे जी में चाह रहा था कि किसी तरीके से तुझे इतला कर दूं कि मैं ये आया हूँ, मुलाकात हो जाए, लेकिन कोई मिला ही नहीं, लेकिन वो किसी और तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने दिल में डाला, ये निस्बत कहा जाता है। ये तो मिसाल बताई,
नस्बत इख्तियारी तो बहुत ऊंची चीज है, नस्बत इख्तियारी हासिल है ये कहना नहीं चाहता। एक तो एक मिसाल बयान की तरह नस्बत इख्तियारी के मिसाल हजरत शाह अब्दुल अजीज मोहदिस दहलवी रहमतुल्लाह बताई है कि हजरत शाह अब्दुल अजीज और हजरत शाह वलीउल्लाह मोहदिस दहलवी रहमतुल्लाह से पहले हजरत मुजद्दिद अल्फे सानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का दौर था, शेख अहमद सिरहिंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह। और शेख अहमद सिरहिंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह के पीर थे हजरत कौन, मैं जरा मालूमात हासिल कर रहा हूँ कि कुछ जानते भी हो या वैसे ही, हजरत बाकी बिल्ला रहमतुल्ला ताला अलैह। दिल्ली में एक बहुत बड़े शेख गुजरे हैं जिनका नाम है हजरत बाकी बिल्ला रहमतुल्ला ताला अलैह। हजरत बाकी बिल्ला रहमतुल्ला ताला अलैह जो थे उनसे हजरत मुजद्दिद अल्फे सानी रहमतुल्ला ताला अलैह ने बैत की है और हजरत मुजद्दिद अल्फे सानी रहमतुल्ला ताला अलैह के ये शेख हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्ला के सिलसिले नक्शबंदिया के बहुत ही ऊंचे दर्जे के ये शेख थे। दिल्ली में इनका मज़ार है, उस मज़ार पर मैं दो मरतबा पहुंच हाजिर भी हुआ हूँ। बहरहाल हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्ला दिल्ली में थे। ये हजरत जो हैं हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फक्र को पसंद किया था, इस वजह से ये हजरत भी फक्र को पसंद करते हैं और फकीर और क्या है नादारी की हालत में रहना पसंद करते हैं और गुरबत ही को ये लोग पसंद करते हैं। एक मरतबा हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्ला ताला अलैह के यहाँ कुछ मेहमान आ गए अकाबरीन मशाइखीन में से। हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला के घर के सामने एक नानबाई रहता था, एक बावर्ची रहता था। उस बावर्ची ने देखा कि हजरत के यहाँ मेहमान आ गए हैं और उस बावर्ची को तो मालूम था कि इन हजरत के यहाँ तो फकरो फाका चलता है, घर में तो कुछ होता नहीं। इस वजह से उस नानबाई ने खूब अच्छी तरीके से खाना पकाया और खाना पकाकर खाने का जब वक्त हुआ उस वक्त उस खाना लेकर हजरत के दस्तरखान पर पहुंच गया और हजरत को कहा कि हजरत ये आपके लिए हदिया है, आप इसको मेहमानों को खिलाइए। हजरत शेख फरमाते थे कि ये अल्लाह वाले लोग जो हैं वो अब उनको खुद हदिया दो तो ज्यादा खुशी नहीं होती उनको, लेकिन ऐसे मौके पर जब तुम दो तो उनको बहुत ज्यादा खुशी होती है, बहुत ज्यादा मसर्रत होती है। तो हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्ला ताला अलैह को उस गरीब नानबाई उस बावर्ची और उस क्या है खाना पकाने वाले के ऊपर इतनी ज्यादा शफकत आ गई, इतनी ज्यादा मोहब्बत आ गई, हजरत खुश हो गए और खुश होना ही चाहिए था क्या, हजरत की इज्जत बच गई, अच्छे से अच्छा खाना खिलाया गया। तो हजरत ने कहा गया उस नानबाई से कहा कि मांग क्या मांगता है, तुझे क्या चाहिए बताओ, मैं तुझे देने के लिए तैयार। हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला ने कहा क्या चाहे मांगो, जो मांगना हो मैं देने के लिए तैयार। हजरत समझे बेचारा गरीब आदमी है, गरीब आदमी है, कमजोर आदमी है, नादार आदमी है, बहुत बहुत तो मांगेगा क्या, पैसे मांगेगा और कुछ मांगेगा, कुछ और मांगेगा। लेकिन ये हजरत के पास रहने वाला था, इस वजह से हजरत के पास रहने की वजह से उसके आचार विचार तसव्वुरात बहुत ही आला हो गए थे और उसने कहा कि हजरत मुझे कुछ नहीं चाहिए। कहा कि नहीं कुछ ना कुछ तो तुम्हें मांगना है देना है, क्या चाहिए मांगो तुम। कहा नहीं हजरत। कहा अच्छा बहुत जब इसरार किया तो बोला कि हजरत अगर ऐसा है तो फिर मुझे भी आपके जैसा बना दीजिए, मुझे भी आपके जैसा बना दीजिए। अब हजरत चोट में पड़ गए कि ख्वाजा बाकी बिल्ला के जैसा इस चरवा इसको क्या है नान भाई को बना देना बड़ा मुश्किल बात है।
और समझाया उसे, कुछ और मांग और मांग। तो उसने कहा कि नहीं, अगर देना है तो फिर मुझे भी आपके जैसा बना दी। जब वो इसरार करने लगा तो हजरत ने उसका हाथ पकड़ा और हाथ पकड़कर कमरे में ले गए, और कमरा बंद करने के बाद फिर हजरत ने तवज्जो डालना शुरू की। तवज्जो क्या होती है, कैसे तरीके से डाला जाता है, वो जब वक्त आएगा तो पता चलेगा, इस वक्त समझा नहीं सकता, समझ में आया नहीं। और हजरत ने उस नानबाई को तवज्जो डालकर अपने जैसा बना दिया, बिल्कुल जिस दर्जे पर हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला थे उस दर्जे पर पहुंचा दिया। वैसे ही नूरानियत, वैसे ही दिल में नूरानियत, वैसे ही अनवारात, वैसे ही बरकत, वैसे ही हालात, वो सारे के सारे पता नहीं चलता था बाहर वालों को कि असल बाकी बिल्ला कौन है और नान भाई जो बाकी बिल्ला बना वो कौन है। मैंने अभी बताया था कि हमारे हजरत फरमाया करते कि बाद मरतबा शक्लो सूरत भी वैसे ही हो जाती। बहरहाल जब हजरत बाहर निकले, दरवाजा खोला, तो हजरत बाकी बिल्ला तो अपनी असली हालत पर थे, लेकिन ये नानबाई जो था उसका कल बर्दाश्त नहीं कर रहा था कि इतने सारे अनवारात का बोझ, इतने सारा अल्लाह तबारक ताला की कुर्बत का बोझ वो कैसे बर्दाश्त कर सकता था। तो वो निडाल हो गया, और निडाल होने के बाद धड़ाम से गिरा, और गिरने के बाद उसकी जान निकल, बर्दाश्त नहीं कर सका, जान निकल गई। हजरत फरमाते हैं मरना तो सब हर एक को है, लेकिन अब ये नान भाई बाकी बिल्ला बन के मरा, तो उठेगा तो बाकी बिल्ला बनकर ही उठेगा, उसको अल्लाह तबारक वताला क्या, उसको क्या मिलेगा। इसको कहते हैं निस्बते इत्तिहादी, मन तू सुदम तू मन सुदी, मैं तू हो गया तू मैं हो गया, कसन को यद बाद अदा मन दी गरम तू दिगरी, ताकि अब कोई ये ना कहे कि मैं और तू अलग अलग है, दोनों एक ही है। बहरहाल उसमें शेख और मुरीद दोनों एक हो जाया करते हैं। इसको निस्बते इत्तेहादी से ताबीर किया जाता है। ये समझ में आ गया, निस्बत की चार किस्म समझ में आ गई क्या? नहीं। जी। ये हजरत तो फरमाते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जो दबोचा, उस दबोचने की वजह से ये निस्बते इनेकासी, निस्बते इल्काई और निस्बते इस्लाही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अता फरमाई, और फिर उसके बाद हजरत अलैहिस्सलाम में वही के तहम्मुल का, वही के बर्दाश्त करने का मादा और कुव्वत पैदा हो गई, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो वही पहुंचाई। इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, हमारे हजरत अकदस नंबर अलामर का दो फरमाते थे वो भी यही है, लेकिन वो ये फरमाते थे कि नहीं, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद मुजाहिदा किया था गारे हिरा में, कई कई महीने तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजाहिदा करते थे, ताबुत करते थे, अल्लाह की इबादत करते थे। इस अल्लाह की इबादत करने की वजह से पहली निस्बत निस्बते इनेकासी ये तो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल हो ही गई थी। समझ में आ गया, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वसल्लम की वजह से निस्बते इल्काई, निस्बते इस्लाही, और तीसरे नंबर पर निस्बते इत्तेहादी पैदा कर दी। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वसल्लम के दर्जे पर पहुंच गए, और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वसल्लम जैसे वही के उठाने वाले, वही के लाने वाले का बहुत ऊंचा दर्जा था, वही दर्जा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल हो गया। लेकिन इसके ऊपर एक इश्काल है, और इश्काल वो ये है कि इस सूरत में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वसल्लम का दर्जा बढ़ा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा तो नीचा हो गया।
अरे समझ में आया कि नहीं? तो हजरत फरमाते हैं उसका जवाब भी है कि नहीं, इस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत जिब्रील जब भेज रहे हैं, जब दबोच रहे हैं, उस वक्त तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आमी आदमी थे, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल और नबी नहीं बनाए गए थे। नबी और रसूल तो बनाया जाएगा जब वही नाजिल होगी उसके बाद, और अभी वही तो नाजिल नहीं हुई है, इसलिए वही नाजिल न होने के वक्त में अगर जिब्रील का दर्जा बढ़ जाए तो कोई हर्ज की बात नहीं। फिर जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल होगी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही हो गए, तो हजरत शेख नवर अलाम और कदो फरमाते हैं कि जिस आदमी की इब्तिदा ही जिब्रील के दर्जे से हो, जो आदमी जिब्रील के दर्जे से आगे बढ़ने लगे, वो 23 साल में कहाँ तक पहुंचेगा वो तो पहुंचने वाला ही जाने या पहुंचाने वाला ही जाने। इसी वजह से जब मेराज का मौका हुआ और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है सिदरतुल मुमताह से आगे चलने लगे और जिब्रील को कहा कि मेरे साथ आओ, तो जिब्रील ने कहा गर बर सर मुए यतर वरम फरोगे तजल्ली बसोजत परम। जिब्रील ने कहा हाँ ये आप ही की सलाहियत है, ये आप ही की इस्तेदाद है, आप ही है जो आगे जा सकते हैं, मैं आगे नहीं जा सकता, अगर मैं जरा सा भी आगे बढ़ गया तो मेरे पर जल जाए। तो हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुरुआत ही जिब्रील के दर्जे से हुई। अब 23 साल में बढ़ते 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 हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला का कितना कुर्ब मिला, कितने करीब पहुंचे, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के कितने महबूब हो गए वो तो वो ही जाने, या महबूब होने वाला जाने या महबूब बनाने वाला जाने। तो हजरत शेख फरमाते हैं कि हजरत सलाम ने हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस निस्बत को हासिल करने के लिए, निस्बत इनकासी तो पहले से हासिल थी, निस्बत इल्काई, निस्बत इसलाही और निस्बत इत्तेहादी पर पहुंचाने के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दबाया। और जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील के दर्जे पर पहुंच गए तो फिर वही का लेना, वही का पहुंचाना, वही का हासिल करना, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आसान हो गया। इस वजह से हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फकुल तो माना बेकारीन फौखनी फनी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मुझे 2 मरतबा पकड़ा और फिर मुझे दबाया। सानिया हत्ता बलग मिन्यल जोहदा जोहदो, यहाँ तक कि मुझे तकलीफ पहुंचने लगी, इंतहाई दर्जे की तकलीफ दबाने से हुई, या तो जिब्रील ने अपने इंतहाई दर्जे की मेहनत के जरिए से दबाया, तब जिब्रील के पास गया के दबाने के लिए अब उससे ज्यादा ताकत नहीं थी। ये दोनों माने किए जाते हैं। तो उसमें फिर इश्काल होता है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम के ऊपर जब अजाब आया और उस अजाब के लिए हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अपना एक पर खोला और एक पर के जरिए से वो जॉर्डन की सारी जमीन को उठाई और उठाकर ऊपर तक ले गए, यहाँ तक के आसमान में जो तस्बीह पढ़ने वाले फरिश्ते थे उनकी तस्बीह भी सुनाई देने लगी, और फिर वहां से पलटकर इनको अजाब दिया था। ये तुम्हें मालूम है तो जिब्रील की तो इतनी सारी ताकत, और जब इतनी सारी ताकत हो और जिब्रील अपनी पूरी ताकत को इस्तेमाल करे तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो कचंबर हो जाना चाहिए। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्दाश्त कैसे कर रहे हैं? तो उसका जवाब ये है कि आपका इश्काल सही है, लेकिन एक बात आप भूल गए कि जब कोई चीज किसी दूसरी चीज को इख्तियार करती है, जिन्नात जब सांप बन जाते हैं, या क्या है फरिश्ता जब कोई दूसरी सूरत इख्तियार करता है, तो जो सूरत इख्तियार करता है उतनी ताकत उतनी चीजें उसमें आ जाती है। इस वजह से जिन्नत को वैसे तो तुम एक ठक से मार नहीं सकते, लेकिन अगर सांप बन गया हो और एक ठक से मारो तो वो सांप मर जाएगा। तो इस तरीके से हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम इस वक्त इंसानी शक्ल में आए थे, इस वजह से हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम में जो ताकत थी वो इंसान की ताकत थी, उस इंसानी ताकत को
इंतहाई दर्जे में उन्होंने दबाए और इसी तरीके से अगर दूसरी मिसालें भी देने जाओ तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वाली मिसाल आप हजरत के सामने है कि फरिश्ता हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम रूह निकालने के लिए आए, नबी को रूह निकालने के लिए आए तो पहले सलाम किया जाता है, फिर इजाजत दी जाती है, फिर पूछा जाता है, या एकदम ही आकर उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को कहा कि मैं आपकी जान निकालने के लिए आया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक थप्पड़ मारे, एक मुक्का मारा, आंख निकल बड़ी। तो चूंकि उसको कोई इंसानी शक्ल में आए थे इस वजह से, फरिश्ते की शक्ल में होते थे नहीं होता, इंसानी में शक्ल में आए थे इस वजह से ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खतरा हुआ कि कहीं कोई मुझे कत्ल करने के लिए तो इंसान नहीं आया, समझ में आया नहीं, इसलिए कि वो फरिश्ते की हालत में नहीं थे। बहरहाल इस वजह से अगर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अगर इनको दबाया हो इंसानी शक्ल में तो ये कोई हर्ज की बात नहीं। हत्ता बलग मिन्नल जो सुम्मा अरसलनी फकाल इकरा, फिर छोड़ दिया, फिर मुझे कहा कि पढ़ो, फकुल तो माना बेकारीन, मैंने कहा कि भाई मैं पढ़ा लिखा काला फाखजनी फगतनी, तीसरी मरतबा मुझे फिर पकड़ा और तीसरी मरतबा पकड़कर फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे दबोचा, सुम्मा अरसलनी, फिर उन्होंने मुझे छोड़ दिया और छोड़ने के बाद कहा इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक, खलक अल इंसान मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरम, ये सबसे पहले वही है जो गारे हिरा में नाजिल हुई। पांच आयतें हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पढ़ी, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको याद कर लिया और याद करने के साथ ही हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे मुबारक ने यकीन कर लिया कि ये रसूल है, ये अल्लाह तबारक व तआला का फरिश्ता है, भेजा हुआ है, जिब्रील है, और इन्होंने अभी ये मुझ पर वही नाजिल की है और ये वही है और वही मुझे याद, ये सबसे पहले इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक, खलक अल इंसान मिन अलक वगैरह, ये पांच आयतें नाजिल की। अब यहां पर सबसे पहले बहस ये है कि सबसे पहली वही कौन सी नाजिल हुई, इसमें तीन कौल नकल किए जाते हैं। एक कौल तो ये कि सबसे पहले इकरा पांच आयतें नाजिल हुई, दूसरा कौल ये नकल किया जाता है या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फांजिर व रब्बका फकब्बिर व थियाबका फतहिर व रुज्ज फहजुर, ये नाजिल हुई, और तीसरा कौल ये है कि सूरह फातिहा नाजिल। शाह वली मोदी दहली रहमतुल्लाह शाह अब्दुल अजीज मोदी दहली रहमतुल्लाह ने इसमें तस्बीक दी है, और तस्बीक इस तरीके से है कि सबसे पहले वही जो नाजिल हुई वो इकरा थी, और इकरा के नाजिल होने के बाद तकरीबन 2 साल तक कुछ भी नाजिल नहीं हुआ, बल्कि क्या है कभी फरिश्ता वही लेकर आया ही नहीं, बल्कि जिब्रील की जगह पर अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हजरत इसराफिल अलैहिस्सलाम वगैरह को साथ कर दिया गया। बहरहाल फिर 2 महीने के बाद हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा से नाजिल हो रहे थे, उतर रहे थे, गारे हिरा से उतर रहे थे और ऊंचाई से जब वादी में आ गए तो हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कान में आवाज आई, ए मोहम्मद, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इधर देखा, इधर देखा, आगे देखा, पीछे देखा, कोई नहीं, फिर चलने लगे, फिर आवाज आई तो वो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम थे जो स्पेस में थे, खला में थे, कुर्सी पर बैठे हुए थे और कुर्सी भी इतनी बड़ी थी कि सारा खला भरा हुआ था, उसको देखकर हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डर गए और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश होकर गिर गए। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फौरन हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठा लिया और गिरने से बचा लिया। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील को अपनी असली हालत में देखा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी डर गए। तो ये खौफ इंसान के दिल में होता है और इस खौफ की वजह से नबुवत पर कोई असर नहीं पड़ता, नबी भी जो तभी इंसानी जो तबीयत तबाहे हैं
खाने पीने की जरूरत, पेशाब की जरूरत, जिमा की जरूरत, ये जरूरत, वो जरूरत, वो सारी तबीयतें, सारी जरूरतें इंसानी तबीयत में होती है। और हर एक लोग के नबी हो या गरीब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के पास गए, अल्लाह का इन्नी अना अल्लाह, ए मूसा मैं अल्लाह हूँ, फखले नालेक अपने जूते को निकाल, इन्न कबील वादिल मुकद्दस तो तुम पाक वादी में हो। फिर पूछा तुम्हारे हाथ ममातिल कभी यमी ने कहा मूसा, आला ही आसाई मेरी लकड़ी है, अल्कयान अल्क डाल दिया, वो सांप बन गया, सांप बन गया था, मूसा दौड़ने लगे भागने लगे, अल्लाह तआला ने कहा ला तखाफ, ए मूसा डरो मत, मेरे पास नबी डरते नहीं। अब यह मूसा क्यों डरने लगे, सांप से तो हर एक इंसान डरता है, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की तबीयत का डर रखा ही है सांप से, इस वजह से सांप से डरना नबूवत के खिलाफ नहीं। बहरहाल हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अलैहिस्सलाम ने खींचा दबोचा, वही नाजिल की, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन भी हो गया कि हजरत जिब्रील खाना जिब्रील वाना रसूलुल्लाह, अल्लाह ताला ने रसूल बना दिया। अब क्या होता है इंशाअल्लाह आइंदा कल। इंशाल्लाह अरे भाई कुछ याद करना, थोड़ा थोड़ा याद रखना, ये सारी चीजें जो अभी बता रहा हूँ। इंशाल्लाह जजाक अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।